शाम के टाइम था, हम लोग घूमने के लिए ऐसे ही बाहर निकले थे। दो गो दोस्त मिल के तो सोचे कि जाते हैं दुकान कुछ देखते हैं। तो देख लिए पूरा दुकान में घूर घार के, तो एक ठो पसंद हुआ पानी गर्म करेला हीटर। तो हम लोग ले लिए। उसके बाद देखने लगे दो ठो डब्बू। डब्बू भी देख लिए, तो ले लिए डब्बू भी। उसके बाद हम लोग सोचे कि फिर चलिए घर, शाम के टाइम है, बाहर ज़्यादा रह के का करेगा, ठंडा बहुत ज़्यादा है।